Morning students, today we are starting sound of O, vowel sound O, English पेज नंबर 17 क्या अब स्टार्ट करेंगे हम लोग वॉवेल साउंड जो हमने वॉवेल्स पढ़े हैं AEIOU वैसे ही हम वॉवेल साउंड्स में O स्टार्ट कर रहे हैं आज। देखिए यहाँ पर आपको बुक्स में दिखाई दे रहा है ये क्या है POT। ओ क्या है सेंटर में है, ये है वॉवेल साउंड्स POT पॉट, COAT कॉट, FOX फॉक्स, BOX बॉक्स, LOCK लॉक, लॉक मीन्स ताला। ये देखिए ये फोनेटिक्स रिडल्स है, यहाँ पर आपको बहुत सारे वर्ड्स दिए हुए हैं ऑल्ड, फॉक्स, डॉग, कॉप, owl, pod, toy, doll, hope, COW cow, OX ox, COMB comb, OAK oik, DOT dot, TOP top, COT cot, BOX box। इस तरह से आपको यहाँ पर जो बॉक्स फिल करा हुआ है इस बॉक्स में आपको क्या करना है ओ साउंड फिल करना है। क्या करना है ओ लिखना है। यहाँ लिखा है OX, क्या है ये एक्स है ओनली, तो यहाँ पर हम क्या फिल करेंगे ओ। ठीक है क्या फिल करेंगे हम ओ। यहाँ पर भी आप क्या बनाएंगे POT पॉट, OLD ओल्ड, COT कॉट, HOP हॉप, LOG लॉग, BOX बॉक्स, DOG डॉग, OAK ऑक, DOLL डॉल, DOT डॉट एंड FOX फॉक्स। ठीक है तो इस तरह से आपको क्या करना है ओ साउंड्स फिल करना है इन सारे फिल इन द ब्लैंक्स में और इन स्पेलिंग्स को लर्न भी करना है। ओके स्टूडेंट्स, बाय।